तो दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा 5 लीड है, 1 2 3 4 5। तो ये हमारा एक तार कट गया है ये वाला, इसको अभी खोलना पड़ेगा अभी हम लोग को। और ये सब तार अभी हम लोग कोयल को निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो है हमारा लीड है, जो पहले वाला जो कटा हुआ था, और हम कोयल भी निकाल लिए हैं। और यहाँ पर जो है हमारा एक दूसरा वाला लीड मिला है, क्योंकि इसको हम लोग जोड़ देंगे। तो चलिए हम इसको जोड़ कर, तो देख सकते हैं दोस्तों ये वाला लीड हम जोड़ चुके हैं, ये हमारा जोड़ा गया है और ये हम जोड़ चुके हैं। अब इसको टेपिंग मार देंगे और कोयल बैठाएंगे। तो देख सकते हैं ये वाला जो है लीड हमारा बताने लगा है, जो कटा हुआ था। तो चलिए हम इसका कोयल लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा कोयल लग चुका है। अब हम इस पर लीड जोड़ लेते हैं। तो चलिए लीड जोड़ते हैं। तो देख सकते हैं ये लीड जो है हो चुका है, जोड़ दिए, पूरा लीड बता रहा है अब मेरा जो कटल था। तो गैस आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब